इसमें एक इंडिविजुअल फूल में है। ओ इंडिविजुअल फूल में। और ये देखिए डांसर ये देखिए डिफरेंट कलर डांसर ये डिफरेंट कलर्स। Assam state flower, state flower, foxtail orchid। देखिए देखने में फॉक्स का तेल जैसा है, इसमें foxtail है। असम में कपो में ऑर्किड बर्ड का नाम है BOVE, असमीज में कपो बोलते हैं। तो देखिए फ्लावर देखने में फ्लाइंग बर्ड जैसा इंडिविजुअल फूल देखिए आपके, इसमें इनको कपो फूल बोलते हैं, मीन्स फ्लावर। अभी देखिए बिहू तो चल रहे हैं असम में, बिहू फेस्टिवल असम इज न्यू ईयर, तो बिहू समय लोग ये फ्लावर हेयर बनने लगे थे, बिहू डांस करते हैं। देखिए इसका केक बनता है ना? हाँ मैम, ये ओरिजिनल वेनिला है इसलिए एक्सपेंसिव है। खुशबू आती होगी। अभी नहीं मिलेगा, तो ड्राई होने के बाद मिलेगा। अभी खुशबू नहीं आई? नहीं अभी नहीं है। इसमें ड्राई बीन्स है हम लोग के पास, है ड्राई बीन्स लास्ट ईयर का, उसमें ट्राई कर सकते हैं। नहीं लेडी फ्लावर, दिस इज डिफरेंट कलर, डांसिंग लेडी। ऑर्किड इसलिए नहीं है, ऑर्किड इसका 5+1 होगा एक इंडिविजुअल फूल में, लेकिन इसमें देखिए 5+। सिस्टर फ्लावर, 7 फूल एक साथ आते हैं, 7 सिस्टर नॉर्थ ईस्ट।